ये देखिए छठ का तैयारी कैसा डेकोरेट किया जा रहा है। आपको 1 से 2 घंटे बाद दिखेगा यहाँ पे छठ का भीड़। वो रहे हमारे सूर्य भगवान जी। यहाँ पे 7-8 तालाब है छोटा छोटा, बट ये मेन तालाब है, इसी में होता है छठ पूजा। इधर कमल फूल और वो छोटा छोटा बत्तख। मिलते हैं 1 घंटे बाद।